दादी और बंदर दोनों मिलकर खूब मेहनत करके रेगिस्तान में एक घर को बनाते हैं। ये बंदर खूब मेहनत करता है और दूर दूर से पानी को भर कर लाता है। तो यहाँ दादी भी खूब मेहनत करके ईंटों को लाती है। फिर धीरे धीरे घर बनकर तैयार हो जाता है और एक दिन दादी उसी घर के अंदर आराम कर रही होती है। तभी अचानक से मौसम खराब हो जाता है और तेजी से बारिश होने लगती है। तेज बारिश से पानी की बाढ़ आ जाती है और दादी का घर टूटकर पानी के साथ बह जाता है। फिर बेचारा बंदर ये सब देखकर बहुत रोने लगता है, क्योंकि किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।